एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज ये जो मैं वीडियो बनाने वाली हूँ ये रिक्वेस्टेड वीडियो है। किसी के रिक्वेस्ट पे ये वीडियो मैं बना रही हूँ। स्नीजिंग का वीडियो है ये मेरा, यानी जिसको बहुत ज़्यादा छींक आती है तो उसको क्या करना चाहिए। जिसको बहुत दिनों से खांसी जुकाम है और बहुत ज़्यादा छींक आती है तो उसी के लिए ये वीडियो मैं बना रही हूँ। उनका जो है 2 बार मेरा रिक्वेस्ट आया है कि आप इस पे वीडियो बनाइए, तो इसकी वजह से मैंने सोचा कि चल एक वीडियो बना ही लेते हैं उनके रिक्वेस्ट करने पे। तो इसके पहले मैं वीडियो का जो है शुरुआत करें तो प्लीज़ अगर हमारे चैनल पे नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में लगे बेल को भी प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी नई वीडियो का अपडेट आप तक पहुंच सके। क्योंकि मेरी जो वीडियो होती है वो सभी प्रकार की वीडियो होती है, उसमें सब मिक्स रहता है, तो इसलिए आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। और लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी करिएगा, क्योंकि लाइक करने से हम लोग को बहुत खुशी मिलती है। तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, एक लाइक से कुछ नहीं होता। तो वो उनका जो क्या नाम है, चैनल का जो आईडी नेम है, उनका तो चैनल नहीं है कोई, लेकिन उनके चैनल का आईडी नेम है BM ऐसे करके कुछ है, BM कुछ करके नाम है उनका। तो उन्होंने रिक्वेस्ट भी किया है हमसे कि आप स्नीजिंग पर वीडियो बनाइए। तो मैं स्नीजिंग पर वीडियो बनाने के लिए आज सोच रही हूँ और सोचा बना के शेयर करती हूँ। तो आप लोग से बताऊँ कि छींक और जुखाम ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है, ये बहुत नॉर्मल चीज़ होता है, किसी को भी हो सकता है। और ये जो है सीजन की थ्रू होता है। अगर सीज़न चेंज होता है, मौसम यानी चेंज होता है, तब भी हो जाता है खांसी जुकाम। तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। अगर आपको बहुत दिनों से खांसी और जुकाम है और वो ठीक नहीं हो रहा है, दवा से भी नहीं ठीक हो रहा है, तो इसके लिए मैं आप लोग को बताऊंगी एक होम रेमेडी जो कि बहुत ही अच्छा है और आप लोगों को बहुत एक बार आजमा के देखिएगा, बहुत ही लाभ करेगा। अगर आपको खांसी आ रही है, आप खांसी से बहुत ज़्यादा तंग है, दवा से भी आपको कोई लाभ नहीं हो रहा है, तो मेरे बताए गए इस नुस्खे को एक बार ज़रूर आजमाइएगा। तो मैं आप लोग को बताऊं, अगर बहुत ज़्यादा किसी को खांसी आ रही है तो आप घर में अदरक ले आइए और उस अदरक को खूब अच्छे से धुल के उसको घिस लीजिए। और या घिस लीजिए या ज़्यादा रहे तो उसको छोटे छोटे पीस में करके उसको आप मिक्सर जार में आप उसे ग्राइंड कर सकते हैं। और उसके बाद उसको आपके पास कढ़ाई हो या फ्राई पैन हो तो उसमें घिसे हुए अदरक का पेस्ट जो है उसमें डाल दीजिए। और उसके बाद आपके पास अगर गुड़ है, चीनी आपको नहीं यूज करना है और उसमें गुड़ यूज करना है। आप गुड़ ले लीजिए। अगर अदरक का मतलब बहुत थोड़ा कड़वापन होता है तो अदरक ऐसे खाया नहीं जाएगा, तो उसमें थोड़ा सा आप गुड़ ले लीजिए, मतलब अदरक के अनुसार, उससे अदरक से ज़्यादा ही गुड़ होना चाहिए। और उसमें गुड़ को ऐड करके खूब अच्छे से पका लीजिए। पका के आप जब वो अच्छी तरीके से पक जाए तो आप उसको किसी भी कोई भी जार का बॉटल हो या कुछ भी हो, आप उसको कहीं मतलब स्टोर करके रख दीजिए, आपका काफ़ी दिनों तक चलेगा। ये जो रेमेडी है आपको लगभग महीना से 2 महीना लगातार करना है ताकि ये आपका जो है जड़ से ख़त्म हो जाए। और सुबह 1 चम्मच उसे खा के पानी पी लीजिए और सोते समय भी उसको आप 1 चम्मच खा के सो जाइए और उस बहुत ज़्यादा ही मतलब फ़ायदा करेगा। आप एक बार ज़रूर आजमा के देखिएगा। मेरा तो कुछ भी नहीं, मुझे तो बहुत छींक आती है,
सुबह मतलब होते हुए एक दो छींक जरूर आ जाती है, कोई दिन ऐसा नहीं जाता किसी दिन छींक ना आए। छींक मेरी तो बराबर आती है। मैंने दवा भी किया और ये रेमेडी भी बहुत ज़्यादा यूज की, लेकिन आप लोग हो सकता है आप लोग को फ़ायदा करे। मेरा तो ये हो सकता है मरने के बाद ही ठीक हो, नहीं ठीक हो रहा है तो अब क्या कर सकते हैं। लेकिन आप लोग ज़रूर एक बार आजमाइएगा। और दूसरा आपको बताएं, अगर आपको ज़्यादा छींक आ रही है, आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, तो आपको करना क्या है, आपको 1 कप काढ़ा बना के पी लीजिए। उसमें लौंग डाल दीजिए, मुलेठी होती है वो गले के खराश को जल्दी से मिटा देती है, तो उस मुलेठी ले लीजिए। और काली मिर्च, 2 दाना काली मिर्च ले लीजिए और उसको सब मिक्स करके, अदरक, सब चीज़ों को मिक्स करके अच्छे से काढ़ा बना लीजिए। उस वो भी बहुत ज़्यादा मतलब फ़ायदेमंद होता है। अगर बच्चे को है तो ये सब डाल के पहले वो आप खूब अच्छे से पका लीजिए। बच्चे तो नहीं पीते हैं, लेकिन आप उसमें बाद में ऐड कर दीजिएगा, दूध को ऐड कर दीजिएगा। जब ये सारा पक जाएगा तो उसमें आप दूध को ऐड कर दीजिएगा। वो आपको बहुत बच्चे बड़े आराम से पी लेंगे दूध को, दूध की बनी हुई चाय। तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, तो आप लोग ज़रूर आजमा के देखिएगा। लेकिन जिसका ये रिक्वेस्ट वीडियो था उन्होंने बोला था कि आप मतलब स्विंग करके दिखाइएगा, तो मुझे देखिए ये करना मतलब वो है, वो नहीं आता, सब बड़ा अजीब लगता है। किसी चीज़ से अब डाल के तब तो नहीं आए, इतने जल्दी तो आए नहीं। तो मुझे तो एलर्जी हो गई है कि मतलब मसाले से भी एलर्जी है, क्योंकि मसाले की जब वो पैकेट खोलती हूँ तो उससे भी बहुत ज़्यादा मुझे छींक आने लगती है। धूल मिट्टी से भी बहुत ज़्यादा एलर्जी है मुझे। तो बहुत लोग को इसकी एलर्जी होती है, इसकी वजह से सबको छींक आती है। तो देखिए, और कुछ लोगों को मौसम चेंज होने की वजह से भी छींक और खांसी आने लगता है। तो ये आप लोग पहले होम रेमेडी आप घर पे ही इस्तेमाल करके ज़रूर ट्राई करना। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। फिर मिलेंगे आपसे अगले नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग।